ये सौराष्ट्र ट्रैक्टर के अंदर अपने पास आगे का फ्रंट आ गया है जो कि 735 का है, सीधे में है, माउंटेन के साथ कंप्लीट लगा हुआ। या इसके अंदर बैंड में 3 पीस में चाहिए हो या फिर बैंड में सिंगल पीस में चाहिए हो तो अपने यहाँ पर मिल जाएगा। स्क्रीन पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट कर लो। ऑल इंडिया डिलीवरी अपने यहाँ से हो जाएगी। और अपना पोस्ट पसंद आए तो फॉलो कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें।